पिछले दो तीन दिन से हो? इट्स फॉर यू टाइट हो गया थोड़ा सा सर, थोड़ा यार व्हाट आई लुक इनटू व्हेन आई एम विद एनी ब्रांड, बी इट फिटनेस और एनीथिंग, इज इफ आई वुड यूज दैट ब्रांड इन माय रियल लाइफ माई सेल्फ, राइट? दैट्स द फर्स्ट थिंग. आई डोंट वांट टू बी वन ऑफ दोस गाइस हु पीपल आर लाइक ये असली में यूज करता होगा कि नहीं, राइट? सो इफ एनी ब्रांड दैट आई एंडोर्स, आई मेक श्योर दैट आई एम समबडी हु इज ऑल्सो कंज्यूमर. सो द फर्स्ट थिंग दैट आई व्हेन आई साइन अप विद प्रोबर्स्ट इज What is their ideology? It's exactly what I believe in. If you know the kind of shows that I do, the kind of activities I do, they're not bodybuilding exercises, but they all need a certain degree of fitness. If I'm going on a bike trip, if I'm going trekking, if I'm doing tasks, if I'm running, if I'm doing all those squadron activities, any sports that I play, you need to be fit. And that's exactly what I got from ProBurst, because they believe in fitness. They believe in nutrition that is very important. India mein, you know, you don't get so much protein from your food. How much? 82% of the country is protein deficient. So on a daily everyday need, you need protein or wo complete nahi hoti. So that is why we have come together, because I believe that proper nutrition is essential, not just for a certain kind of sport, just for daily living, just for being alive and active. You know, you go to school, you go to college, you go to office, every day you're so active, you need that kind of protein. I'm not saying you have to be a professional sportsman. Agar protein aapko chahiye to professional sportsman ya bodybuilder nahi. Every human being like you are standing right now, you're active, you go to different stalls, you go for another press conference, you need protein. So that is why it's so important for different kind of people to be part of a brand. So I am there, Yogeshwar is there, different people are there, so that people understand ki yaar sabke liye protein hai, desh ka protein hai, right? I think when people go play badminton in their society in the evenings, even they need protein, because apne body ka daily intake kitna hota hai, 25% of what your body weight is. So a lot of these things, minimum 1 gram, 1.25, bringing this awareness, 1.25 of your body weight, yes, right, is also important. So the brand is not just saying ki yaar hame एक तरीके का प्रमोशन करना है, वो कह रहे हैं अवेयरनेस चाहिए प्रोटीन के बारे में, सप्लीमेंटेशन के बारे में, न्यूट्रिशन के बारे में. तो जब ये दो तीन चीज़ें मिली, आई वॉज लाइक दिस इज वेयर आई वॉन्ट टू बी, एंड आई एम रियली हैप्पी. इफ यू सी द काइंड ऑफ पीपल ऑल ऑफ अस आर, वी आर सिमिलर, आर इंटरेस्ट आर सिमिलर, वी वॉच सिमिलर स्टफ व्हेन इट कम्स टू स्पोर्ट्स, वी ऑल्सो यू नो एनीथिंग दैट आई एम डूइंग दे आर पार्ट ऑफ, एनीथिंग दैट दे आर डूइंग आई एम ट्राइंग टू बी पार्ट ऑफ इट. सो that's what I do, man. अगर मेरे को कोई ब्रांड पसंद आता है, उनके लोग पसंद आते हैं, then I'm part of it. वेजिटेबल की बात करें, वेजिटेबल में कितना मानक कितना शुद्ध है, वेजिटेबल की अगर बात करें, वेजिटेरियन. सो बहुत सारे लोगों को ऐसा, इंडिया में बहुत सारे वेजिटेरियन लोग हैं, उनके लिए भी पूरा जो सप्लीमेंटेशन का चेन है, जितने भी प्रोडक्ट्स हैं, सब प्योर वेज है. वी गॉट स्टफ फ्रॉम काउज मिल्क. Exactly. Yeah. From pure cow's milk. Okay. So whether you are vegetarian, non-vegetarian, protein requirement is similar. All of us believe that we get from whatever we eat on a daily basis, which is not right. So people like Vinay Sangwan, who's an athlete, he'll be able to tell you better about this. So Anubhav, how have you been? How proud you feel? Don't you want to learn your mind? Sir, ek baar. You know, मैं भी आपको बताऊंगा, मैं रोडीज देखता था, रोडी सीज़न 5 से मैंने देखना शुरू किया था. अभी मैं 21 साल का हूं, तो मेरी वो, मैं उसी जनरेशन से हूं जिस जनरेशन में इन्होंने पूरा इंस्पायर करना शुरू किया, जितना भी अवेयरनेस स्प्रेड किया, टास्क करना, आगे जाके आपका प्रोटीन अवेयरनेस हो गई. अभी स्क्वाड्रन चैनल चलाते हैं जहाँ पर अलग अलग फिज़िकल एक्टिविटीज़ को प्रमोट करते हैं. तो शुरू से लेके एंड तक अब हम आए हैं, तो सबसे पहले ड्रीम होता है यार ये रोडीज़, सबसे पहले रोडीज़ को सबसे पहला ब्रांड एम्बेसडर अपने बनाना है, सबसे सीनियर टीम मेंबर सबसे पहले हमारे साथ होने चाहिए. कितना प्राउड फील करते हैं आप इसका हिस्सा हैं और प्रमोट भी करें उनका, जो उन्होंने कहा वो एक बहुत नायाब बात कही कि ज़रूरी नहीं है कि आप बॉडी बिल्डिंग करते हो,
आप रोजमर्रा की जिंदगी में सप्लीमेंट ले सकते। बिल्कुल बिल्कुल जरूरत है, रोजमर्रा की जिंदगी में प्रोटीन की जरूरत है, जो हमारे डेली जो इंटेक हो रहा है खाने से नहीं मिलती, लोगों को लगता है, लेकिन अगर आप ढंग से रिसर्च करें तो आपको पता लगेगा कि जितनी प्रोटीन आपकी बॉडी को चाहिए उतना आपके खाने से नहीं मिलता। तो एक बहुत ही अच्छा जरिया है, मैं तो कह रहा हूँ अच्छा क्या टेस्टी भी है। जो लोग प्रोबर्स के अलग अलग अगर आप स्टॉल पर जाएंगे तो वहाँ पे अभी यू हैव टू बी क्रिएटिव, तो पैनकेक्स बना रखे हैं उसमें भी प्रोटीन डाला हुआ है, कुकीज़ बना रखे हैं, देर जो प्रोटीन शेक है वो भी कोल्ड कॉफ़ी की तरह टेस्ट करता है। तो इससे क्या होता है कि ताकि लोग इन्जॉय भी करें, इट शुड नॉट लुक लाइक यार तो जो भी आपकी चीज़ें आपको पसंद है खानी, अगर आपको ब्रेकफास्ट में पैनकेक्स पसंद है उसके अंदर स्कूप डालिए और पैनकेक खाइए। सो हाँ जी नहीं अभी मैं बिना डिटेल के घुसता ही नहीं। अभी रणविजय जी ने अभी आपको कहा कि 8 में से 10 लोग प्रोटीन डेफिशिएंट है इंडिया में। मैं आपको एक और फैक्ट चाहता, आपको भी नहीं पता होगा, इंडिया में जो भी बच्चा पैदा होता है 2.5 kg का उसका एवरेज वेट होता है। अभी मैं कंपेयर करूँगा US से, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा कंपेरिजन्स करते हैं। US में जो भी बच्चा पैदा होता है उसका एवरेज वेट होता है 4 kg। इंडिया में 2.5 kg में से 50% बॉडी कंपोनेंट्स फैट होते हैं, USA में 4 kg में से 3 kg मस्कुलर मास होता है। वाओ, बिगिनिंग पॉइंट पर ही हम इतना पीछे हैं। तो जैसे कि मैं कल योगेश्वर जी के साथ भी बता रहा था, अभी यहाँ पे हम एक रेस में पार्ट ले रहे हैं, तो आपका कॉम्पिटिटर यहाँ पे है, आपको स्टार्टिंग में ही पीछे छोड़ रखा है उन्होंने। वो पीछे क्यों छोड़ रखा है, क्योंकि हम एज अ पेरेंट एज अ ओल्डर जनरेशन हमने अपना ध्यान नहीं रखा, आगे वही जीन्स अपने बच्चों को भी पास कर रहे हैं। तो अपने को पहले तो अगर कोई आपसे रेस में आगे होता है आपको डबल स्पीड में भाग के कवर अप करना होता है पहले, और फिर उसके बाद फिर आगे जाना होता है। तो अभी हम कवरिंग अप स्टेज पे हैं, तो उसके लिए प्रोटीन अवेयरनेस, प्रोटीन सिर्फ स्पोर्ट्समैन या एथलीट्स को नहीं चाहिए, नॉर्मल डे टू डे आदमी, जैसे इन्होंने कहा 1 gram to 1.25 gram प्रोटीन पर किलो ऑफ बॉडी वेट रिक्वायरमेंट है, तो आप उतना प्रोटीन लीजिए। इंसोम्निया, आपको बिना मतलब की जो नींद आ जाती है, थकावट, रेस्टलेसनेस, आप रिचार्ज रहेंगे प्रोटीन के साथ, स्टंटेड ग्रोथ नहीं रहेगी। ऑल्सो जस्ट टू ऐड टू दैट, वो ज़माना अपना लग चुका है जब हम कहते थे कि यार रनिंग का टाइम नहीं मिल रहा या कुछ करने का टाइम नहीं मिल रहा। आजकल हमारे जो लाइफ स्टाइल आर सो सेडेंटरी कि वी नीड टू बी एक्टिव, सो इट्स नॉट दैट हमें टाइम निकालना पड़ेगा, इट हैज़ टू बी अ वे ऑफ लाइफ, इसीलिए हम इसको कल्चर का ही पार्ट बनाने की कोशिश कर रहे हैं। यार आई व्हाट आई ट्राई टू डू इज आई ट्राई टू डू अ लॉट ऑफ एक्टिविटीज़। अगर शाम को टाइम ना भी मिले तो कहीं जा रहा हूँ अगर कॉफ़ी के लिए साइकिल पे चले जाऊँगा, राइट। कुछ काम ही मैंने ऐसे बनाए हैं स्क्वाड्रन जैसे ने बोला, जिसमें खेलना ही पड़ता है। जब तक मैं फ्रिस्बी नहीं फेंकूँगा या बास्केटबॉल नहीं खेलूँगा या फुटबॉल नहीं खेलूँगा तब तक वो काम ही नहीं होगा। तो मैंने अपनी लाइफ में भी काम ऐसे बना रखे हैं कि मुझे एक्टिव रहना ही पड़ेगा। एक बार मैं सियाचिन ग्लेशियर गया था फॉर अ शो, वी हैड टू ट्रैक फॉर 15 days। नाउ एवरी मॉर्निंग यू आर गेटिंग अप एंड यू आर ट्रैकिंग, इट्स पार्ट ऑफ माय वर्क, बट आई एम एक्टिव, मोर एक्टिव देन अ लॉट ऑफ पीपल। दैट इज़ अ चॉइस, दैट्स अ लाइफस्टाइल चॉइस, कि करना ही वो है जो मुझे पसंद है और वो एक्टिविटीज़ हैं। सो इन माई लाइफ आई डोंट हैव टू टेक टाइम आउट, कि आर टू बिकम एक्टिव आई हैव टू टेक टाइम आउट। मैं अपने काम से, मेरा काम ही है कि मुझे एक्टिव रहना है, एंड दैट्स अ चॉइस यार, बिकॉज Even while I'm talking right here, I'm thinking about कि इसके बाद जब मेरे को खेलने जाना है वहाँ पे क्या करना है, क्या करना, because I look forward to being active. Sorry. कुछ नहीं हो रहा। See, the thing is, roadies and splitsilla keeps going on, right? What I tend to do is that I tend to, like I did the Siachen glacier trip, I tend to do things that I want to do. So now I'm doing a series where I'm doing a full transformation series. It's very apt ki main aaj uske bare mein baat karun, because I'm here for ProBurst. The difference between looking a certain way and being fit, ye logon mein abhi pata nahi hai. Logon ko lagta hai ki jo bhi bahut zyada fit ya patla hai, patla insaan fit hai, ye sahi nahi hai. Mota insaan unfit hai, ye bhi sahi nahi hai. Fitness mein hota hai ki what are you capable of as a person, as a human being, are you able to run, jump? एक वो है। दूसरा ये कि अगर आप एक्टिव नहीं रहते लाइफ में
तो उसके क्या रेपरकशन होते हैं आपकी बॉडी में. सो आई एम डूइंग अ सीरीज ऑन दैट. आई हैव माय ओन प्रोडक्शन हाउस, उसमें काम चल रहा है. सो एट अ पॉइंट आई एम एट अ पॉइंट जहाँ पर ना ये नहीं होता कि अच्छा मैं एक पिक्चर कर रहा हूँ, एक वेब सीरीज कर रहा हूँ. आई एम डूइंग सो मेनी डिफरेंट थिंग्स इन डिफरेंट काइंड ऑफ अवतार्स. कहीं पर मैं एक एक्टर हूँ, कहीं पर एक होस्ट हूँ, कहीं पर प्रोड्यूसर हूँ, कहीं पर मेरा ही क्रिएटिव माइंड है जो चल रहा है. तो बिटवीन स्क्वाड्रन लॉन्चिंग अ ब्रांड एंड ऐप एंड डूइंग दिस टाइम ही नहीं और जिस See, I know Salman bhai very well. I did a film with him and I've been very close to him. He has asked me, why don't you do it? I told him way before he was part of it, ki, you know, from the first Big Boss, it's something that I didn't feel like I was going to be part of. But if he was not going to now say it only because he knows I don't want to be part of it. I think I can't be away from being active for 105 days. I want to play every day. I want to do my own thing. And that's why, so if he, I don't think he will call and say it now. Unko pata hai. So there is a And that is one of the things that will show you what Proburst thinks and what I think together, because it is what we think fitness is. And we'll show you the film soon. It's a very nice film. I really like it. Yes. It's about fitness. And I think you guys are the first ones who get to see it. Of course. Today we're live today.